লাভপুরের বন্যাকবলিত এলাকার মানুষদের সচেতনতা ও প্রশিক্ষণ শিবির এনডিআরএফের বীরভূমের লাভপুরের থিবা অঞ্চল বন্যাকবলিত অঞ্চল প্রতি বছর বর্ষার সময় কুয়ে নদীর জল বৃদ্ধির কারণে বেশ কয়েকবার নদীর বাঁধ ভেঙে প্লাবিত হয়েছে এই অঞ্চলের প্রায় পনেরোটি গ্রাম প্রতি বছর বন্যা এলেই আতঙ্কের মধ্যে দিন কাটাতে হয় এই এলাকার মানুষদের গত বছর কিছুদিন পর পর একই সাথে দুবার কুয়ে নদীর বাঁধ ভেঙে বিপত্তি হয় যার ফলে জলমগ্ন হয়ে যায় বলরমপুর সহ প্রায় পনেরোটি গ্রাম আর মাত্র কয়েক মাস পর বর্ষা তার আগে লাভপুরের বন্যা কবলিত থিবা অঞ্চলের বলরমপুর গ্রামে সচেতনতা ও প্রশিক্ষণ শিবির করা হলো ন্যাশনাল বিপর্যয় মোকাবিলা বাহিনীর পক্ষ থেকে বন্যার সময় পরিস্থিতি থেকে বাঁচতে বলরামপুর গ্রামে একটি পুকুরে দেখানো হয় যে বন্যা পরিস্থিতিতে রক্ষা পাওয়া যাবে এবং কেউ ডুবে গেলে তাদেরকে ঘরোয়া উপায় কিভাবে উদ্ধার করার প্রক্রিয়া দেখানো হয় এমনকি পুকুরে বা যে কোনো জলের মধ্যে কোনো শিশু বা মানুষ ডুবে গেলে তরিকরিতার সমস্ত প্রক্রিয়া সচক্ষে দেখানো হয় গ্রামবাসীদের এই সচেতনতা ও প্রশিক্ষণ শিবির দেখে অনেক উপকৃত হয়েছে বলে জানান গ্রামবাসীরা डिट्रिक लेवल मोक एक्सरसाइज है, है।, है फ्लड से कि जब भी कभी कोई फ्लड से विविधा आती है उसमें किस तरह से हमारी फोर्सेस जो हैं या फिर अपना एन डी आर एफ हमारी या सिविल भी हमारे जो हैं उसके ऊपर किस तरह से एक्ट करते हैं उसका एक प्रैक्टिस होता है ये इसमें जैसे एक रियल सीनेरियो बनाया होता है बनाया जाता है उसके ऊपर ही ये कार्रवाई हम लोग अपनी पूरी करते हैं जैसे कि फ़्लड आती है तो क्या क्या, -क्या होता है दिक्कत जैसे कि फ्लड आएगी तो वेक्शन करना पड़ेगा लोग अपने घरों में फंस जाएंगे इसके अलावा डोनिंग केस होते हैं और कई जगह ऐसे जगह पर भी होता है कि बंदों को कम तैरना आता है और फॉर क्या बोलते हैं एन या एस या कोई भी सिविल जो आपके क्या बोलते हैं उनको वॉलेंटियर्स जो होते हैं वो उस टाइम वहाँ पर अवेलेबल नहीं होते हैं। तो यहाँ पर इसमें साथ साथ इसमें ये भी सिखाया जाता है आप लोगों को भी कि अगर जैसे विविधा आ जाए जा ऐसे तो वो किस तरह से इम्प्रोवाइज राफ्ट की मदद करते हुए मदद लेते हुए यानी घर में जो घरेलू इस्तेमाल है की चीज़ें हैं उससे हम राफ्ट बना सकते हैं और अपना जो बाढ़ के समय में वहाँ से हम अपने विविधा से अपने बच के निकल सकते हैं जिसको कम तैरना आता है वो राफ़्ट का इस्तेमाल कर सकता है जिसको ज़्यादा तैरना आता है वो उस दूसरे की हेल्प कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपको सीख आपको राफ्ट बनानी आती है तो आपके अलावा जो आपके साथ में या पड़ोस में कई लोग फंसे होंगे तो उनको क्या करते हैं वो राफ़्ट की मदद से निकाल सकते हैं इसके अलावा कभी कभार क्या होता है कि इसमें ड्रॉनिंग केस भी हो जाते हैं तो ड्रॉनिंग केस में उनके फिर परिवारजनों को मिलने की जरूरत होती है उनके परिवार वाले परेशान होते हैं तो उनकी डेड बॉडीज़ को भी हम लोग इसमें उनको हमारे डीप ड्राइवर इसमें कि डीप ड्राइवर से कैसे निकाल के के निकाल के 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 छानते हैं हैं छान लेके आते वैसे ही परिवार परिवारजनों को सपोर्ट किया जाता है कितना दिन ये प्रोग्राम केवल एक दिन का है अभी एक समाप्त हो जाएगा यहाँ से इसके बाद हम अपना अगले नेक्स्ट अपने कार्रवाई के लिए ही ब्लॉक में हो रहा है हमारे ग्रामा कौली ग्राम গত বছর দুবার বাঁধ ভেঙেছিল একবার বাঁধ ভেঙেছিল দুবার বন্যা হতে একবার বাঁধ ভেঙেছিল এবং গ্রামে প্রচুর ক্ষতিও হয়েছিল তাই এন টিম এসছে ওরা মানুষকে একটু সতর্ক করে দিয়ে গেল যে কিভাবে বন্যাতে মানুষ ভেসে গেলে কিভাবে নিজেকে উদ্ধার করা যায় বা নিজেকে একটু সতর্ক করা যায় সেটা একটু ওরা মোটামুটি মোটামুটি ভালোই প্রশিক্ষণ দিয়ে গেলো হয়তো বাঁধ ভেঙে গিয়ে মানুষ হয়তো জলে ডুবে গেলে ওরা বলতে চাইছে যে সামনে গাছপালা থাকলে একটু গাছটা ধরবে আমরা সেই মর্তে হাজির হয়ে যাবো এবং আমরা সেখানে গিয়ে আমরা তাদেরকে উদ্ধার করবো এই ধরনের প্রশিক্ষণ দিয়ে গেল হ্যাঁ মানে ভালো মানে কিভাবে উদ্ধার করা সেটা ভালোভাবে ওরা প্রশিক্ষণ দিয়ে গেলের লোক হ্যাঁ গোটা গ্রামেরই লোক মোটামুটি ছিল হ্যাঁ সবাই দেখতে এসছিল